बनाया है क्योंकि आजकल ज़्यादातर लोग अपना ऑफिस का काम घर पर ही कर रहे हैं और उसमें अपने डेस्कटॉप का यूज़ करते हैं। और डेस्कटॉप में प्रॉब्लम्स भी आ जाती हैं, जैसे लगातार यूज़ करते हैं डेस्कटॉप को तो उसमें हैंग होना और साउंड सिस्टम का प्रॉपर काम ना करना, तो उसके हार्डवेयर में भी प्रॉब्लम आ सकती है और साउंड सिस्टम के सॉफ्टवेयर में भी आ सकती है। तो उसका दोनों का समाधान करेंगे, आपके सामने प्रैक्टिकली आपको समझाएंगे, दिखाएंगे। तो आप इस चैनल पर लगातार बने रहिए और अच्छा लगे तो लाइक करिएगा और मेरी नेक्स्ट वीडियो का इंतज़ार करिएगा। अगर आप अच्छा लाइक और कमेंट करेंगे तो मैं सेकंड वीडियो बनाने के लिए कॉन्फिडेंट हो जाऊंगा। आइए फ्रेंड्स, देखते हैं। सबसे पहले हम डेस्कटॉप को जो कवर है उसका ओपन कर लेंगे। उसके बाद ये आपको उसका मदरबोर्ड दिखाई दे रहा है। इसके अंदर DDR रैम है जो मैंने दिखाया। इसके बाद ये साउंड कार्ड है दूसरा। तो पहले हम इसमें से जो DDR रैम है इसकी, उसका जो लॉक है उसको हल्के हाथ से प्रेस करके उसको रिमूव कर लेंगे। आप देख ही रहे हैं, आप देख सकते हैं, ये इसकी रैम है जिसमें डस्ट आने की वजह से सिस्टम हैंग हो जाता है हमारा। और इसको साफ़ करने के लिए घर में हम यूज़ करने वाली रबड़ होती है बच्चों की, तो उसमें हल्के हाथों से जो इसका पिन साइड है उसको हल्के हाथों से रगड़ कर इसके डस्ट को हम इसी तरह साफ़ करेंगे हल्के हाथ से। ऐसे ही दूसरी तरफ इसमें जो है पकड़ के इसको साफ़ कर लेंगे अच्छी तरह से, क्योंकि इसमें जो है ब्लैकनेस आ जाती है। वो आप देखेंगे रबड़ में काफ़ी ब्लैक हो जाता है ये काफ़ी दिन यूज़ करने से, तो इसलिए सिस्टम में प्रॉब्लम आने लगती है। जो आप इसको अगर सिस्टम को बाहर ले जाएंगे तो यही आपको दुकानदार कहेंगे कि 2 दिन में आइएगा आप, तो आपसे 400-500 रुपये भी ले लेंगे। तो इसी के आपके पैसे भी बचेंगे और आपका टाइम भी बचेगा। और आजकल कोरोना महामारी फैली हुई है, तो इस काम को आप छोटे मोटे काम को आप घर पे ही कर सकते हैं। तो इस तरह आप देख ही रहे हैं, आप इसको जो है साफ़ भी कर लेंगे अच्छी तरह कपड़े से, और इसको आप जो है दोबारा मदरबोर्ड में पहले की तरह इसको आप जो है इंस्टॉल कर देंगे। अभी आप देखिए, आपके सामने मैं इंस्टॉल करूँगा इसको। तो पहले इसका जो इसकी पोजीशन है उसी के हिसाब से इसको आप हल्के हाथ से प्रेस करिएगा, ज़्यादा ज़ोर मत लगाइएगा, क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक्स पार्ट्स होते हैं तो इनका जो है ब्रोक होना भी जो है बड़ा आसान है। लेकिन अब अपने हल्के हाथों से इसको प्रेस करके लॉक कर दीजिएगा दोनों तरफ से। तो ये आपकी रैम जो है दोबारा वर्क करने के लिए तैयार है। और इसके बाद जैसे मैंने आपको पहले दिखाया था, इसमें एक साउंड कार्ड भी है। तो जैसे ये फिट है हमारे ये जो है बॉडी के साथ, इसका जो एक हिस्सा है, तो इसके स्क्रू को हम रिमूव कर लेंगे। आप देख ही सकते हैं किस तरह रिमूव हो रहा है। और बाहर से इसमें हल्के हाथों से एक उंगली की प्रेस से इसको अंदर की तरफ इसको खींच लेंगे। आप देख सकते हैं ये जैसे हमने रैम को रिमूव करा था, ऐसे ही ये जो है साउंड कार्ड भी हमने रिमूव कर दिया है। तो इसको पहले की तरह जैसे हम घर में यूज़ करते हैं सिंपल रबड़, वैसे ही इसके जो पिन साइड है उसमें हल्के हाथ से इसको साफ़ करने की कोशिश करेंगे। इसमें ज़्यादा डस्ट नहीं रहती, क्योंकि जो रैम है वो ज़्यादा वर्क होता है, जो कंप्यूटर का मेन पार्ट है ये, तो इसमें ज़्यादा आप इसको बस एक बार 2 बार हल्के हाथ से करके आप देख ही रहे हैं किस तरह से करना है इसको साफ़। हल्के हाथ से, ज़्यादा तेज़ ना हो, क्योंकि उससे दूसरे पार्ट्स पर भी मतलब उस पर जो है ज़ोर पड़ता है। हल्के हाथ से। तो ये सब घर पर करने वाली ही चीज़ें हैं। बाहर इसको ले जाएंगे आप, जैसे रैम था उसमें मैंने बताया आपको 300-400 रुपये लेते हैं। साउंड सिस्टम जैसे ज़रा छोटे छोटे जो होते हैं कंपोनेंट्स, इसके ही 200-300 रुपये ले लेते हैं, और टाइम वेस्ट होता है आपका जाने आने का। तो ये सब चीज़ें आप छोटी मोटी घर पे ही कर सकते हैं, कोई ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं है। अगली वीडियो में मैं और अच्छी बताऊंगा, अपने फेस उसमें आप लाऊंगा। अब इस बार मैं अनफेस से कर रहा हूँ कि मेरा कॉन्फिडेंट अभी नहीं है इतना आपके सामने आने का, तो अगले वीडियो में ज़रूर अपने फेस के साथ आऊँगा। तो आप देख ही रहे हैं किस तरह से मैंने इसको दोबारा फिट कर दिया है उसी की पोजीशन में जो पहले अपनी पोजीशन पर था साउंड कार्ड ये। तो इस तरह से ही हल्के हाथों से प्रेस करके इसको फिट कर देना है बस काफ़ी और दोबारा। और इसमें जो इसका स्क्रू था, आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, हमारी डेस्कटॉप की प्रॉब्लम तो ठीक हो चुकी है। अब नेक्स्ट जो है साउंड प्रॉब्लम देखी जाएगी। साउंड प्रॉब्लम ने ये है कि सॉफ्टवेयर इसमें
सॉफ्टवेयर जो ड्राइवर है उसको लोड करा जाएगा। आप देख सकते हैं रेलटेक का साउंड ड्राइवर है ये, खासकर जो विंडोज़ के लिए बना है, सभी विंडोज़ के लिए 7, 8.1 और 10 के लिए। तो हम इसमें टाइप करेंगे गूगल के अंदर। तो गूगल से आप टाइप कर रहे हैं, आप देख सकते हैं आपके सामने है। तो सीधा आप ये जो है नेक्स्ट पेज पे जाएंगे। नेक्स्ट पेज में आपको ये 3-4 साइट्स दिखाई देंगे। जो सबसे ऊपर होगा ये आप देख रहे हैं, इसमें लिखा हुआ है रेलटेक का HD ऑडियो ड्राइवर 2.82। तो ये मेन इसमें साइट है, और भी हैं 3-4, आप उसे मत देखिएगा। जिसमें ये लिखा हुआ डाउनलोडेड रेलटेक HD ऑडियो 2.82, उसको ही क्लिक करिएगा। अब ये क्लिक करते ही हम नेक्स्ट पे मेन जो है रेलटेक के ड्राइवर्स में डाउनलोड में चले जाते हैं। तो आप देख ही सकते हैं आपके सामने लोगो है रेलटेक का HD ऑडियो ड्राइवर। तो इसमें आपकी कंप्यूटर की बिट भी देखनी होगी। बिट्स एक कंप्यूटर की, जैसे आप ड्यूल कोर है 32 भी है, या i5 i3 है, तो उसमें 32 भी हो सकती है, 64 भी हो सकती है। तो मेरा जो कंप्यूटर है वो 32 बिट का है, तो मैं सबसे पहले वाला सेलेक्ट कर लूँगा डाउनलोड में। तो ये आप देख ही रहे हैं, आपके सामने मैं दिखा रहा हूँ। एक 32 बिट का है, इसमें एक 60, दोनों कंबाइंड भी है। अगर आप पहले वाला भी कर लेते हैं 32/64, तो वो भी करेक्ट है, कोई ऐसी दिक्कत आने वाली बात नहीं है। आपका साउंड सिस्टम जो है पहले की तरह चलने लगेगा। तो हम जैसे ये हो चुका है, डाउनलोड हो चुका है, तो हम सीधा फिर जाएंगे माई कंप्यूटर्स में, जाएंगे डेस्कटॉप पे आकर। अब देख भी रहे हैं सिस्टम भी फास्ट हो गया है पहले से। अब इसमें जाएंगे हम जो डाउनलोड्स में। डाउनलोड्स में हमारी एक फ़ाइल है जो डाउनलोड हुई है ऊपर से, ये 5वीं फाइल है। जैसा कि आप देख ही चुके हैं, ये डाउनलोड फाइल क्लिक करने के बाद ये विंडो खुल गई है, जो कि रेलटेक सिस्टम को, सॉफ्टवेयर सिस्टम को अपलोड करने के लिए है। तो इसको हम देखने के बाद रन कर देंगे। रन करने के बाद थोड़ा वेट करिएगा, इसको इंस्टॉल करना है। इसके बाद हो सकता है हार्डवेयर में आपकी प्रॉब्लम उससे ठीक ना हुई हो, इससे ठीक हो जाए। तो ये अब आ गया है आपके सामने रेलटेक ऑडियो ड्राइवर। तो इसको हम आगे जो है नेक्स्ट कर देंगे। इसको पढ़ने के बाद ठीक से नेक्स्ट करने के बाद इसको, जैसे लाइसेंस आ गया है लाइसेंस का, तो इसको हम एक्सेप्ट करके क्लिक कर देंगे नेक्स्ट के लिए। इसके बाद नेक्स्ट कर देंगे। आप देख ही रहे हैं, क्योंकि चूँकि ये मैंने पहले से ही डाउनलोड करा हुआ है, तो इसको आपके सामने नहीं आएगा ये। तो इसके बाद फिर हम इसको इंस्टॉल के लिए क्लिक कर देंगे। इंस्टॉल के लिए तो आप देख ही सकते हैं आपके सामने इंस्टॉल हो रहा है रेलटेक ऑडियो ड्राइवर, क्योंकि ये दोनों में काम करेगा। 32 बिट और 64 बिट दोनों जो भी कंप्यूटर्स हैं आपके, दोनों में प्रॉपर काम करेगा। आप भी देख ही रहे हैं डाउनलोड हो चुका है ये। अब इसमें आप देखेंगे, नेक्स्ट के लिए क्लिक कर देंगे तो ये दूसरी विंडो खुल जाएगी, जिसमें लिखा हुआ है रेलटेक हाई डेफिनेशन ऑडियो ड्राइवर्स। तो इसमें नेक्स्ट कर देंगे आप। तो ये आपका इंस्टॉल हो चुका है इस वक्त आपके कंप्यूटर में, ये पूरा हो चुका है। तो इसमें एक 2 ऑप्शन आएंगे इसमें, या आप इसमें बने रह सकते हैं डेस्कटॉप पे, या फिर जो है इसको रिस्टार्ट कर सकते हैं। तो मुझे अभी काम करना है, तो मैंने इसको अभी स्टे रखा है। मैं उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स, आपको इस वीडियो को देखने के बाद आपके डेस्कटॉप पर आने वाली प्रॉब्लम्स को आप घर पर ही उसको ठीक कर पाएंगे। और इस अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा, जिससे मैं नेक्स्ट वीडियो जल्दी ला सकूँ आपके लिए। आशा ही करता हूँ आप सब अच्छे रहें, सुखी रहें, स्वस्थ रहें, घर से कम बाहर निकलें, ज़्यादा ज़रूरी हो तो बाहर निकलें, नहीं तो घर पर ही अपना सारा काम आप कर सकते हैं। ओके बाय, थैंक यू।